हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे काली खांसी के बारे में। काली खांसी को अंग्रेजी में व्हूपिंग कफ कहा जाता है। काली खांसी एक इन्फेक्शन डिजीज है। यह कम्युनिकेबल डिजीज है जिसमें खांसने पर बलगम आता है और सांस लेते वक्त हुप की आवाज़ सुनाई देती है। काली खांसी ब्रोडिटाला परटूसियस नामक बैक्टीरिया के ड्रॉपलेट इन्फेक्शन से फैलने वाला एक इन्फेक्शन है। यह इन्फेक्शन कपड़े व दूसरी इन्फेक्टेड चीज़ों से भी फैलता है। अब बात कर लेते हैं, यदि किसी व्यक्ति को काली खांसी हो जाती है तो उसके शरीर में कौन कौन से सिम्टम दिखाई देते हैं। शुरुआती स्टेज में जुकाम होता है, खांसी आती है, बुखार भी होता है और कभी कभी उल्टी भी होती है। लेकिन प्रॉक्सिमल स्टेज में खांसी के दौरे पड़ने लगते हैं, लगातार खांसी आने लगती है, शरीर नीला पड़ने लगता है, सांस लेने में कठिनाई होने लगती है और बार बार उल्टी होती है और खांसी में गाढ़ा बलगम निकलता है। खांसी का दौरा बार बार पड़ता है और खासकर खांसी रात में ही आती है। दोस्तों, अभी जो मैंने बताया ये लक्षण थे, ये सिम्टम्स है उन व्यक्तियों के जिन्हें काली खांसी हो जाती है। अब बात करते हैं, यदि किसी व्यक्ति को काली खांसी हो गई है और जब वो डॉक्टर के पास जाता है तो डॉक्टर कौन कौन सी दवा प्रिस्क्राइब करता है, आइए उन्हें भी जान लेते हैं। डॉक्टर काली खांसी को ठीक करने के लिए एंटीबायोटिक में अजिथ्रोमाइसिन 500 mg देते हैं, जिसे रात में लेना रहता है। यदि अजिथ्रोमाइसिन नहीं देते हैं तो उसकी जगह एमॉक्सिसिलिन पोटेशियम क्लेबोनेट का कैप्सूल दिया जाता है। साथ में एक खांसी का सिरप दिया जाता है जिसमें रेस्टोमेथार्पेन हाइड्रोब्रोमाइड क्लोरफेनामिन मेलेट का कंपोजिशन होता है, जिसे 10-10 ml सुबह दोपहर शाम लेना रहता है। साथ में एक और टैबलेट देता है वाइसोलोन, जिसमें प्रेडिसोलोन साल्ट होता है। 10 mg इसको भी 24 घंटे में एक बार लेना रहता है और ये सारा ट्रीटमेंट एक हफ्ते के लिए चलाया जाता है। दोस्तों, यदि यही काली खांसी बच्चों में हो जाती है तो वही अजिथ्रोमाइसिन एंटीबायोटिक जो सिरप फॉर्म में आती है 100 या 200 mg की होती है और इसका डोज बच्चे की उम्र और वजन के अनुसार डिसाइड किया जाता है। इसके साथ में एक खांसी का सिरप और साथ में पेट्रीसार का ड्रॉप दिया जाता है, जिसका डोज बच्चे के एज और वेट के अनुसार तय किया जाता है।